I'm Vivek Avasthi and you're watching Straight Talk. Finally, the cat is out of the bag. Government sources have announced that they will privatize 7 out of 12 nationalized banks. Joining me on the show are Mr. Sanjay Das, State Secretary, West Bengal of All India Bank Officers Confederation, Mr. Dilip Chauhan, State Secretary, Uttar Pradesh, also from All India Bank Officers Federation, and senior journalist Mr. Alok Joshi. Thank you for joining the show. पहला सवाल आपसे चौहान साहब, अब क्या आगे क्या? अब तो घोषणा एक तरह से होनी, औपचारिक घोषणा होनी बाकी है. सरकारी सोर्सेज को जो कहना था उन्होंने कह दिया है कि 7 बैंकों को निजी हाथों में सौंपा जाएगा. आपकी पहली प्रतिक्रिया? सर, अभी भी सरकार ने यही कहा है कि ऐसा कोई प्रपोजल नहीं है. ये जो भी चल रहा है मार्केट में ये अनऑफिशियल है. लेकिन जहां तक संगठनों की बात है, संगठन इसका विरोध करेंगे और टूथ एंड नेल से विरोध करेंगे, और हम लोग कोशिश करेंगे कि लोगों को, अपने कंज्यूमर्स को शामिल करें, क्योंकि असली नुकसान कंज्यूमर्स का है सर. बैंकर का तो इमीडिएट लॉस है, जॉब्स का है. हिंदुस्तान में जॉब्स चले जाएंगे, गायब हो जाएंगे, वो सब चीजें अलग हैं. लेकिन असली नुकसान तो बैंक का, कस्टमर का है. हमें कई कंज्यूमर ने, हमारे कस्टमर्स ने फोन किया, उनको बड़ी चिंता है कि ये क्या हो रहा है, उनका पैसा रिस्क पे चला जाएगा, प्राइवेट में चला जाएगा. अभी उन्होंने यस बैंक और आईडीबीआई बैंक का देखा ही कि निजी बैंक में क्या क्या हो सकता है, उनके साथ क्या क्या संभावनाएं हैं, इन नेताओं की कितनी क्रेडिबिलिटी है, ये प्राइवेट बैंक की कितनी क्रेडिबिलिटी है. अभी तक की तो हिंदुस्तान में जितनी दिक्कतें आई हैं उतनी सब सार्वजनिक क्षेत्र ने बियर की है सर. अब ये लोग अपनी पहाड़ा पढ़ने लगे न कि ये सार्वजनिक क्षेत्र को बेचना ही है. इन्हें केवल अपना बजट डेफिसिट जो खाना है उसको भरना है, बेच के पैसा कमाना है. इन्हें केवल पैसे से मतलब है. हिंदुस्तान के फ्यूचर से, हिंदुस्तान के भविष्य से इन्हें कोई सरोकार नहीं, जबकि हिंदुस्तान का भविष्य सार्वजनिक क्षेत्र में ही है. हम कोशिश करते हैं. What is your first reaction on this? The announcement, unofficial though, sources are saying that 7 out of 12 nationalized banks, PSBs, are going to be privatized. What do you have to say? Hello. Yes, please. Am I audible? Am I audible? Yeah, you are very much audible. Please carry on. Actually, it is going on since 1991, when the economy was opened up. Privatization, globalization, and liberalization attempt was made, and at that time also, since then, this type of things are going on. This is nothing new. But at present, we think the government is trying to do the things in practicality, because not only the banking sector, lot many sterling companies, they are going to disinvest, and we think definitely what Mr. Chauhan said, that it is what is the harm is going to be created to not only to the bankers, it is the common people, because they are well aware of the situation, what is going to happen, and the government is also well aware of the situation, what is going to happen, because all the government schemes, it is being implemented through this nationalized bank. We do not understand what is the benefit they will draw out of this thing, and there is no clear-cut guidelines, because from our All India Bank Officers Confederation, we have given lot many suggestions to the government, because this is not the panacea, and lot many suggestions were there during this COVID pandemic situation. Also, we have issued circular, and we have given to the government suggestion that you can very well issue the COVID, this bond also, and you can take money from the Reserve Bank of India also at a lower cost of interest, and all these things. Lot many suggestions were there, because we do not know what is the intention behind it, and I think it is going to create a mess to the Indian economy. Alok ji, you've been related with business journalism for a long time. You've been the editor of CNBC Awaaz. How do you see this move coming on? आपको क्या लगता है कि ये क्या हो रहा है, और कितनी जल्दी हो सकता है, या कितना इसमें टाइम लग सकता है? देखिए विवेक, जो हो रहा है वो तो मेरा ख्याल है अभी दिलीप जी ने, संजय दास साहब ने, दोनों ने जो बताया वो हो क्या रहा है तो सबको पता है. कितनी जल्दी हो सकता है या इसमें कितना टाइम लग सकता है, ये ट्रिकी क्वेश्चन है. आपको याद रखना चाहिए कि अभी 2 दिन पहले हमने बैंक नेशनलाइजेशन की गोल्डन जुबली मनाई है. 50 साल पूरे हुए हैं सिर्फ 2 दिन पहले. अब प्रश्न ये है कि फिर बैंकों का नेशनलाइजेशन क्यों हुआ था? क्या वो गलत था? क्या सरकार इतिहास की भूलें सुधारना चाहती है? अगर सुधारना चाहती है तो वो बैंक पहले जिसके थे
उन पार्टीज से क्यों नहीं संपर्क करती है कि आपको RFR दिया जा रहा है, राइट ऑफ फर्स्ट रिफ्यूजल, आप ही अपना बैंक वापस ले लीजिए, आपकी खानदानी संपत्ति है, और जो पैसा आज बनता है सरकार के खजाने में दे दीजिए। ये बात बजट में कही गई है। दिलीप जी कह रहे हैं सरकार ने नहीं कहा, लेकिन बजट में एक बयान था, आपको याद होगा कि उसमें कहा गया था कि किसी भी सेक्टर में सरकार इतने से ज्यादा अपना काम नहीं रखेगी, इतने से ज्यादा कंपनियां नहीं होंगी, और स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स को मिलाकर, स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स में कुछ ज्यादा थी, बाकी जगह तो एक दो रखेंगे। वहां से ये संकेत साफ था कि सरकार अब बैंकों को बेचने की तैयारी कर रही है, और वजह साफ दिख रही है कि सरकार के पास पैसा नहीं है। रेवेन्यू के जितने साधन हो सकते थे वो लगभग सूख रहे हैं। हालांकि दिखाने को रोज आंकड़े दिखाए जा रहे हैं कि GST बढ़ रहा है, इनकम टैक्स बढ़ रहा है, लेकिन सच बात यही है कि धंधा नहीं चल रहा है, लॉकडाउन हो गया। इसने, लॉकडाउन ने और मार मारी है, इसमें कोई शक नहीं है। कोई दूसरा भी होता तो इस मुसीबत में होता, लेकिन इनके पास रेवेन्यू के साधन नहीं है। तो अब इन्हें लग रहा है कि जो कुछ बिक सके, मगर इसके साथ कॉम्प्लेक्स सवाल है, इस परिस्थिति में क्या चीज बिकेगी और किस भाव पर बिकेगी। आप अपना घर बेचने जाइए, अपनी गाड़ी बेचने जाइए, सबका दाम आधा हो गया है। क्या ऐसे वक्त पे कोई आदमी अपने कीमती एसेट्स बेचेगा? इस वक्त वही बेचेगा जो डेस्परेट होगा, जिसको डिस्ट्रेस सेल कहते हैं। और डिस्ट्रेस सेल में क्या दाम मिलता है ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है। ये बात जितनी शिपिंग कॉर्पोरेशन के लिए, भारत पेट्रोलियम के लिए सही है, उतनी ही पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लिए भी सही है। और एक सवाल इससे जुड़ा मैं उठाना चाहता हूं कि भाई सरकार को अगर संपत्ति बेचनी है तो एक दूरदर्शन नाम का संगठन है, उसका क्या इस्तेमाल भारत की जनता के लिए हो रहा है? वो सिर्फ सरकार का ढोल बजाने के अलावा किस काम आता है? सरकार उसको क्यों नहीं बेच देती है? उसकी बहुत संपत्ति है, हर शहर में बड़ी बड़ी प्राइम प्रॉपर्टी है, और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, उसको बेच दें। उसको तो गले से लगा के बैठे रहते हैं कि साहब बहुत कीमती चीज है, क्योंकि हमारा भोंपू बजाने के काम में आता है। उसके अलावा जो लोग क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में काम कर रहे हैं, जैसा अभी दास साहब ने बताया, दिलीप जी ने बताया, कि आपकी सारी स्कीम, सरकारी स्कीम, जितनी आप पब्लिक वेलफेयर स्कीम कहते हैं, उनके कैरियर कौन है? वो यही बैंक है। अब आप कह रहे हैं नहीं, इन बैंकों में इन सब की जरूरत नहीं है। अब तक किसी ने, 6 साल आपकी सरकार को भी हो गए हैं, ये व्यवस्था क्यों नहीं की कि एक सेंट्रलाइज्ड बैंकिंग सिस्टम बना दें, जिसमें इतने बैंक होते हुए भी मुझे, ग्राहक को, ये लगे कि मेरे घर के बगल में जो बैंक की ब्रांच है वही मेरा बैंक है, मैं वहां चला जाऊं और मेरे सारे काम हो जाए। मैं आपको यहाँ उदाहरण के लिए बताना चाहूंगा, मैं इंग्लैंड में था कुछ समय, वहां आप किसी भी बैंक की ब्रांच में या किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाकर अपना चेक काट के पैसा निकाल सकते थे, या वहां पैसा जमा कर सकते थे। उसके लिए आपको अपने बैंक को ढूंढकर उसकी खास ब्रांच तक जाने की जरूरत नहीं थी। सिंपल सा 6 डिजिट का शॉर्ट कोड होता है, वो शॉर्ट कोड भरिए और अपना अकाउंट नंबर भरिए, सब कुछ जुड़ा हुआ है। अभी हमारे यहाँ कोर बैंकिंग हुए कितने साल हो गए, ये दोनों महानुभाव बता सकते हैं, लेकिन वो कोर बैंकिंग आज भी क्या वास्तव में इंप्लीमेंट हुई है? अगर आज नहीं हुई है तो कल हो जाएगी, 2 बैंक हो जाने से हो जाएगी, इसका क्या गारंटी हो सकती है? ये हो सकता है कि 7 बैंक बेच दिए, उसके बाद जो 4 बचे, उन्होंने कहा देश के इतने हिस्से में हमारा कवरेज नहीं है, वहां हम नई ब्रांच खोलना चाहते हैं। वहां वो ब्रांच किसके बिल्डिंग में खुलेगी, कौन मकान मालिक होगा, उसको कितना लोन दिया जाएगा, इस सब में कितना कारोबार चलता है, ये मुझसे बेहतर ये दोनों आपको बता सकते हैं। आलोक जी की बात को मैं थोड़ा आगे ले जाऊंगा, और दोनों लोगों से मेरा एक सवाल है, चौहान साहब से भी और दास साहब से भी, कि जैसे कि आलोक जी ने कहा कि आज की मार्केट में पैसा नहीं है, आज बाजार में, सिस्टम में पैसा नहीं है, तो आज अगर हम इन 7 बैंकों को बेचने के लिए आगे जाते हैं तो क्या भारत को या भारत सरकार को खरीदार भी मिलेंगे? ये सवाल पहले चौहान साहब आप इसका जवाब दें, उसके बाद दास साहब के पास आऊंगा। सर, इंडियन इकोनॉमी इस समय बिल्कुल अपनी बुरे दौर में है, तो हमें घर भी बेचना होगा तो हम इस समय नहीं बेचेंगे। इस समय या तो बैंक ऑफ इंडिया में इन्होंने अभी अपर सर्किट लगा दिया था, पूरा शेयर मार्केट सरकारी इंस्ट्रूमेंट से चलता है, ये पूंजीपतियों के हिसाब से नेक्सस से कह लीजिए, फिर एक आध दिन सर्किट लग जाएगा, फिर ये इनके दाम बराबर के मिल जाएंगे, ये लोग बेच लेंगे। लेकिन सवाल सबसे बड़ा ये है कि क्या इंडियन इकोनॉमी की सन 60 या 69 में जब इंदिरा जी ने किया था और आज जब ये सत्ता में है तो क्या हालत बदल गए? क्या हिंदुस्तान का विकास हो गया? क्या यहाँ पे जॉब्स नहीं चाहिए? क्या मिडिल क्लास यहाँ, अभी देखिए तमाम सारे बैंक डूबे थे,
इंडियन बैंक्स बच गए थे क्योंकि नंबर में ज्यादा थे, साइज में छोटे थे। तो आज वो परिस्थितियां कहाँ बदल गई? आज भी वही उन्हीं परिस्थितियों में हिंदुस्तान जिंदा है सर। आज ये लोग बात करते हैं रोजगार देने की, लेकिन बैंकें, आप सहमत होंगे, रोजगार का एक बड़ा साधन है, लोगों के लिवलीहुड का बड़ा साधन है। लोगों को सरवाइव करने के लिए गांव देहात में जाइए, गंदा गंदा ये धोती पहन के भी बैंक में चला आता है। पहले भी आपको उदाहरण दिया था कि ग्रीनडे बैंक में हमारी मदद का खाता था, उन्होंने 25,000 से कम था, उन्होंने बंद कर दिया कि 25,000 से नीचे खाते वाले हम अपने बैंक में नहीं रखेंगे। तो क्या हिंदुस्तान में सबके पास इतना पैसा हो गया? प्राइवेट बैंक्स पे बाद में आऊंगा। मिस्टर दास, सेम क्वेश्चन टू यू. Yes. Is this the right time, the right opportunity, and the right moment for Government of India to sell its valuable assets? Will they be finding proper buyers for it? No, it is never the privatization of the banking sector. It is the panacea of the Indian economy. And more particularly, it is not at all, it is the time, because when there is the need for the upgradation of the purchasing power of the people, when the lot many people, they are suffering, their income loss is to be compensated. At that point of time, this is not the time, because what we are trying to do, means, suppose they are thinking about the privatization, that is for the well-being and the welfare of the country, and we are having lot many experiences. What he was saying, that it correctly has said, we have to go to the back to the history before the bank nationalization. From 1947 to 1969, 560 private banks, they had to put their shutters down. Lot many people, they had to lose their hard-earned money. That time it was the situation. And can you say any bank after the bank nationalization, they have put their shutters down? Rather, Global Trust Bank, it is a very big bank, and it was opened in the year somehow in 1994 with big fanfare. They had to put their shutters down in the 2004, and that time, as because there was a nationalized bank, means Oriental Bank of Commerce, they captured it and they acquired it. Otherwise, the Global Trust Bank people, they would have to suffer their loss. And New Bank of India, it was merged with the Punjab National Bank. Means always, whenever there was a problem with the private sector bank, and 36, I'm telling you, the 36 private sector banks, they had to put their shutters down. And that time, as because the nationalized banks were there, they had to absorb the this नीलकंठो हो करके ये पॉइजन इन्होंने खा लिया था, पी लिया था. तो अगर उस टाइम नेशनलाइज बैंक नहीं रहता, और फिलहाल आपने जो कहा, ये तो आपको तो मान्यता देना पड़ेगा, जो वट एवर यू आर डूइंग दिस थिंग विद जनधन योजना, इट इज करेक्ट, and it is for the well-being of the countrymen, for the financial inclusion, and to spread the banking in the every nook and corner of the country. If you consider that thing, the total number as on date, the 40 crores account has been opened. Out of that 40 crore, that day I was also talking to in that line, the 32 crores, it was opened by the PSBs, and 7 crores, it was opened by the regional rural bank. Means 39 crores, it was opened by this sector only. Only 1 crore, it was opened by the private sector bank. आज अगर ये टोटल प्राइवेट का हाथ में चले जाए, तो सरकार जो डीबीटी जो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, उनका जो जनधन योजना है, स्टैंड अप है, स्टार्टअप है, मुद्रा लोन है, ये कौन करेगा? ये आम जनता ये पूछ रहा है, क्योंकि the public sector banks, the government is having a good control, and it is the situation, this COVID pandemic situation. Now at this point of time, the government should have a good control on the capital. Government should have a good control on the economy. To have a good control on the economy, they should have a nationalized bank. सरकार की बैंक है जिसका ऊपर उनका कंट्रोल चलेगा, क्योंकि the nationalized bank, they are not doing all the work for their profit. They are doing for all the things for the national call, for the well-being of the countrymen. And at this point of time, it is the very much need of the hour. That's why this is not the proper time at all. आलोक जी, प्राइवेट बैंक्स का जिक्र हुआ यहाँ पे, चौहान साहब ने एक टिप्पणी की, तो वो पुरानी कहावत है ना, बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी. आज की तारीख में अगर बात करें, तो आज कोई भी यंग आदमी या जो नेशनलाइज बैंक का आदी नहीं है, यंग एग्जीक्यूटिव्स हैं, नए नए नौकरी करने वाले लोग हैं, वो आज सरकारी बैंक्स को प्रेफर नहीं करते हैं. ये एक सत्य है, क्योंकि सरकारी बैंक अपने हिसाब से चलते हैं. लोगों का कहना है कि यहाँ पे सेवाएं बहुत सुस्त हैं. प्राइवेट बैंक्स में जो जाते हैं, उनका काम बड़ी आसानी से होता है, वहां हर चीज बहुत स्ट्रीमलाइंड है. इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं को देखिए अपने अनुभव बता सकता हूं, क्योंकि मैंने कोई सर्वे किया नहीं है, लेकिन मैं अपने एक्सपीरियंस बता सकता हूं कि मेरे बड़े अच्छे एक्सपीरियंसेस, आपको याद होगा बहुत साल पहले मैंने एबीएन एमरो बैंक में या बैंक ऑफ अमेरिका में कनॉट प्लेस में खाता खोला था, जब हम लोगों की तनख्वाह बहुत कम हुआ करती थी और मिनिमम बैलेंस कभी रहता नहीं था, तो वहाँ पेनल्टी भी कटती रहती थी। लेकिन क्यों खोला था? क्योंकि वहाँ एक एटीएम लगा हुआ था जिसमें आप रात में जाके भी पैसा निकाल सकते थे। तो जवानी में शौक होते हैं तरह तरह के, यही शौक था कि चलो यहाँ मशीन से पैसा निकालेंगे। लेकिन उसके बाद मैंने स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक में मेरा खाता रहा, एनजेड ग्रिंडलेस था, बाद में वो स्टैंडर्ड चार्टर्ड हो गया। आईसीआईसीआई बैंक में मेरा अब भी अकाउंट है। लेकिन इस बीच में जब भी बैंक जाता हूँ, प्राइवेट बैंक्स में मेरा अपना अनुभव है कि वहाँ जाने पर आप देखते हैं आपको एक टोकन मिल जाता है, आप बैठकर इंतजार कर रहे होते हैं, सामने आपको 4-6 लोग खाली घूमते हुए भी दिखेंगे, लेकिन वो आपकी तरफ नहीं घूमेंगे। आपका जब टोकन काउंटर पे नंबर आएगा तभी आपको अटेंड किया जाएगा। या बैंक का कोई अधिकारी या कर्मचारी आपको पहचानता हो तो वो देखते ही नमस्ते करेगा, आइए बताइए क्या करना है, काम हो जाएगा। नहीं आलोक जी, सरकारी बैंकों में जब मैं जाता हूँ भी शुरू हो गई है, हैं? प्राइवेट बैंक्स ने पर्सनल बैंकिंग भी शुरू की है। एक रिलेशन है, बिल्कुल है, लेकिन उसके लिए आपकी जेब में कितना पैसा होना चाहिए ये याद रखिए। जो पर्सनल और वेल्थ बैंकिंग हो रही है उसके लिए कितना अकाउंट आपके पास होना चाहिए, उतना ही अकाउंट अगर आपके पास हो और आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच में जाएंगे, वहां भी मैनेजर साहब आपका वैसा ही स्वागत करते हैं, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। लेकिन बैंक ऑफ इंडिया का मेरा अपना अनुभव है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अनुभव है। मैं गया हूँ, भारी भीड़ लगी हुई है, वहां तक काउंटर तक पहुंचने में दिक्कत है, वो लाइन लगी है। लेकिन एक बार जब वो हम उस पुरुष या महिला के पास पहुंचते हैं कागज अपना करवाने, सरकारी बैंक में बैठा हुआ कर्मचारी अपने काम को लगभग पूरा जानता है, ऑलमोस्ट 99%। बड़ी मुश्किल में एक किस्सा होता है जिसमें वो उठकर किसी दूसरे के पास पूछने जाए कि ये कैसे होगा। प्राइवेट बैंक में हर तीसरी चीज में वो आदमी किसी और के पास और दूसरा आदमी किसी तीसरे के पास पूछने जाता है कि यह काम कैसे होगा, इसमें कौन सा कोड भरना है, कैसे बढ़ाया जाए। लेकिन ये समस्या क्यों नहीं दिखती है यंग एग्जीक्यूटिव्स को या हमारे आपके जैसे लोगों को, उसकी वजह भी समझ लें। क्योंकि हमको 90% मौकों पर बैंक जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। मैं कम से कम 3 साल हो गए मैं अपने बैंक नहीं गया हूं, कोई जरूरत नहीं पड़ती है। सरकारी बैंकों ने इस एफिशिएंसी में मात खाई है, ये मानना पड़ेगा। लेकिन भरोसे का जहां तक सवाल है, बहुत से लोग हैं आज भी वो प्राइवेट बैंक में पैसा नहीं रखना चाहते हैं। कितना भी आप समझा दीजिए, लेकिन कहेंगे नहीं, हमारा स्टेट बैंक ठीक है। या यहां तक अभी लोग बचे हुए हैं जो डाकखाने में ही पैसा रखते हैं, कहते हैं बैंक भी, उनको बैंक पर भी भरोसा नहीं होता। तो सर्विस का जहां तक सवाल है, मैंने आपको पहले भी कहा, ये व्यवस्थाओं पर किसी ने जोर नहीं दिया, ध्यान नहीं दिया कि ये जो हम कोर बैंकिंग कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, और कोर बैंकिंग के बड़े फायदे निकले हैं, बहुत सारे घोटाले खुले हैं कोर बैंकिंग के कनेक्शन की वजह से। लेकिन उस कोर बैंकिंग का एफिशिएंसी पे कैसे इस्तेमाल हो, ये नहीं देखा जा रहा है। और वक्त के साथ पुराने बैंक्स हैं, उनमें लोग सीनियर होते जा रहे हैं। नए बैंक जो खुलते हैं वो क्या करते हैं, उनके बड़े अफसर घूमते हैं अपने शहर की ब्रांचेज में और सरकारी बैंकों के एफिशिएंट लोगों को पोच करते हैं, कहते हैं आइए भाई हमारे यहाँ आ जाइए, आपको हम वाइस प्रेसिडेंट बना देंगे। यहाँ वो सीनियर मैनेजर थे, वहाँ वाइस प्रेसिडेंट हो गए, चले गए। तो अच्छा टैलेंट प्राइवेट बैंक्स में चला गया है, ये बात सच है। और मैं तो एक शेयर होल्डर के तौर पे भी आपको बताऊं, HDFC बैंक भारत का सबसे बड़ा, मतलब इतना बड़ा बैंक हो गया है कि उसके बाद के 10 बैंक उससे छोटे हैं, 26% एनुअल ग्रोथ रेट के साथ। लेकिन HDFC बैंक के जो CEO हैं आदित्य पुरी, उनको पूरा अख्तियार है अपने बैंक के बारे में फैसला करने का, अपने अफसरों की तरक्की करने का, उनको सजा देने का, क्रेडिट और डिपॉजिट के डिसीजन लेने का। सरकारी बैंक में जो चेयरमैन बैठे होते हैं, ये तो शतरंज के मोहरे हैं, कभी बैठाए गए, कभी हटाए गए। बड़ी मुश्किल से पिछले दिनों बैंक ऑफ बड़ौदा में एक प्रोफेशनल चेयरमैन लाए गए हैं बाहर से, उनको कुछ काम सौंपा गया, लेकिन अचानक मंत्री जी चले जाएंगे, उसके बाद वो अख्तियार रहेगा कि नहीं रहेगा पता नहीं है। तो ये जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है, और इसकी हजारों मिसालें हैं इन लोगों, दोनों लोगों के पास आपको मिल सकती हैं, कैसे अच्छे भले बैंक का धंधा खराब होता है। मेरा होम लोन का एक एक्सपीरियंस और शेयर कर दूं छोटा सा। मैं तमाम बैंकों से दिल्ली में मैंने कोशिश की, बात करी, मुझे लग रहा था और जगह अट्रैक्टिव भी है, लेकिन एक सरकारी बैंक था पंजाब सिंध बैंक, उसमें बहुत सस्ता रेट था उस वक्त, कनॉट प्लेस में ब्रांच थी,
एक खुराना साहब मैनेजर थे, उनके पास गया, उन्होंने मुझे बहुत दौड़ाया और मैं वास्तव में, क्योंकि उसमें तनख्वाह कम थी, मुझे जो रेट था वो बहुत अट्रैक्टिव लग रहा था, इसलिए मैं भी अड़ा रहा। कई हफ्तों तक की कसरत के बाद जब सारे कागज पूरे हो गए तो उन्होंने मुझे 5 लाख रुपए का लोन सैंक्शन किया। फिर मुझे 3 महीने के बाद लगा कि नहीं 1 लाख और चाहिए होगा। अब मैं बहुत परेशान था कि ये खुराना तो बहुत ही खड़ूस है, इनके पास मैं जाऊंगा, अब 1 लाख एक्स्ट्रा कैसे देंगे। मैं गया और मैंने कहा खुराना साहब मुझे 1 लाख रुपए और चाहिए। एक बार उठ के उन्होंने मेरा मुंह देखा, बोले अच्छा तो आलोक जी आप एक एप्लीकेशन लिखिए कागज पे और दीजिए। विद इन नो टाइम, 1 मिनट के अंदर वो सैंक्शन करके दे दिया। मैंने कहा कि आपने इतना मुझे परेशान किया 5 लाख के लिए, और अब ये बोले मैंने एक बार तसल्ली कर ली है आलोक जी कि आप इस लोन को लेकर भागोगे नहीं, इसको चुकाओगे, और अब आप इतनी कसरत के बाद दोबारा मेरे पास आए हो कि आपको ये लोन और चाहिए, तो मुझे पक्का पता है कि आप इस घर में ही लगाने जा रहे हो और ये घर हमारे पास मॉर्गेज है, तो आप कहीं भागने वाले नहीं हो, और इस वक्त अगर मैं आपकी मदद नहीं करूंगा तो मेरे वो 5 लाख डूबने का डर है। तो ये व्यवस्था बैंक में बिल्कुल इसेंशियली चल रही थी। वहां इंसान अगर आप अपने दिमाग का इस्तेमाल करे और उसको ये करने की छूट हो, तो ऐसा नहीं है कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स में टैलेंट नहीं है, बहुत सारे कामचोर लोग होंगे, सब जगह होते हैं। तो ये प्राइवेट सेक्टर में सीईओ को अख्तियार है कि वो कामचोर आदमी को सजा दे दे, पब्लिक सेक्टर में वो अख्तियार कम रहा है, ऊपर से दबाव बहुत होते हैं, इनको लोन दे दीजिए, इनको मत दीजिए। ये वजह है उसके डूबने की असली वजह। आप धंधे को धंधे की तरह नहीं चलाएंगे तो वो कहाँ जाएगा, इसका आप ही चला लीजिए, कोई दुकान खोलिए और उसमें रामराज कर दीजिए, कहिए जो इलाके के नेता लोग हैं ये आके जो कहें उसको दे देना फ्री में, बैठ जाएगी दुकान। So finally, Mr. Das, now once government sources have indicated that 7 of the 12 public sector banks would be privatized, what will be the next move of your union and other unions in this regard? हाँ सर, उसका पहले मैं अलग जी बहुत अच्छा बात उठाए जी, HDFC के पास में जो है उनका कंट्रोलिंग पावर है। Definitely from the All India Bank Officers Confederation also, whatever the suggestion we have given to them, that now there is the need for the empowerment of the board, because so that the bank's board, they can be free from any outside pressure or something like that. And in the bank's board also, last 2-3 years back, there was some sort of representative of the workers and representative of the officers were there. But now it is being discontinued. अभी हमारे कोई प्रतिनिधि वहां नहीं है, ताकि हम लोग कोई सलाह दे सकते हैं, कोई सजेशन दे सकते हैं, कोई खराब काम अगर हो रहा है तो उसके लिए हम लोग कर सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने 2-3 साल से ये हटा लिया है, कोई हमारे कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। और बात आई है आपका जो सवाल है, ये जो ये है, डेफिनेटली ये तो 1991 से भी हम लोग इसको विरोध करते आ रहे हैं। विरोध करते आ रहे हैं इसीलिए कि विरोध करते आ रहा है कि हम लोगों ने देखा है कि 1969 से जो हमारे जो देश की जो वृद्धि हुई है, देश की जो प्रगति हुई है, उसमें नेशनलाइज्ड बैंक का अवदान बहुत ही कंट्रीब्यूशन बहुत ही अच्छा रहा, क्योंकि ये 97 आंकड़े अगर देखेंगे तो 1969 में बैंक नेशनलाइजेशन हुआ, उसका बाद कोल का नेशनलाइजेशन हुआ, उसका बाद इंश्योरेंस सेक्टर का नेशनलाइजेशन हुआ। दैट्स व्हाई इन द ईयर 1975 आवर जीडीपी रोज अप टू 9% और मोर देन 9%, because it was the contribution. Lot many all-round development was there. 20-point program was there. 5 years planning was there, and all these things throughout the means intricate part of the country. Lot many branches were opened. Still now, अभी भी हमारे देश में अभी करीब 6,23,000 और 24,000 हमारे ये है विलेज है सारे देश में, उसमें कम से कम मीन्स सिर्फ 10 से 15% जगह में अभी बैंक का विस्तार हुई है। अभी भी हमें चाहिए, अगर आप फाइनेंशियल इंक्लूजन का बात कहते हैं, सबके साथ सबका विकास अगर कहते हैं, अभी हमें चाहिए नेशनलाइज्ड बैंक के शाखाएं देश की कोने कोने उसको स्थापना करने का, सो दैट कि ये हमारे ये जो डिफरेंस बिटवीन द मींस हायर्स एंड हैव नॉट्स ये थोड़ा सा मिटिगेट हो जाए, ये थोड़ा सा कम हो जाए। क्योंकि अभी हमारे जो प्रॉब्लम है, वो जो चौहान जी जो जिस बात का जिक्र कर रहे थे, अनएम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम, डेफिनेटली दिस नेशनलाइज्ड बैंक हैज गिवन ए बूस्ट टू द एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, and the nationalized bank, whatever we are doing so far, this infrastructure lending and all these things, this infrastructure lending, we were knowing that it is going to be bad, and
where there may be the chances of the accounts going to be turned into a NPA. Still, it was a national call. That's why means we have given finance to the infrastructure lending. And not only that, this infrastructure, due to this infrastructure lending, many NPAs are being piled up in the banks. But on the contrary, the positive point is that many employment has been created through this account. ये तो हम भूल रहे हैं. हम बोल रहे हैं कि हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर जो है ये इसका फ्लॉप हो गया करके बैंक every day it is increasing in number of NPS. But ये तो हम नहीं देख रहे हैं. ये देश की जो आपको जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हुआ है इसके द्वारा हुआ है ये. और मैं आपको एक सवाल कहूंगा, क्योंकि ये हम लोग हर लोगों के लिए, देशवासी के लिए इसको विरोध इसलिए करेंगे कि देखिए, अब अगर आप कंपेयर कर रहे हैं प्राइवेट सेक्टर बैंक का साथ पब्लिक सेक्टर बैंक का, कंपेयर विद द कंपेरेबल्स, लेट अस गिव अस ए लेवल प्लेइंग फील्ड. अगर हमें उस तरह का प्लेइंग फील्ड दे दिया जाए तो आई कैन से यू एंड आई कैन एश्योर यू द नेशनलाइज्ड बैंक, इवन आफ्टर लॉट मेनी चेंजेस इन द प्रूडेंशियल नॉर्म्स, इनकम रिकॉग्निशन एंड एसेट क्लासिफिकेशन नॉर्म्स, lot many changes have been made by the government. Even after that, almost all the banks, they have shown their operating profit, and they are that time means up to 2017 we have given the dividends. And I'll have to interrupt, Mr. Das. We are running short of time. I'll have to interrupt. One last concluding sentence from चौहान साहब. चौहान साहब क्या कहना चाहेंगे? संक्षेप में अपनी बात रखें ताकि हम इसको वाइंड अप कर सकें. सर, ये बात दादा की सही है कि कंपेयर वहां करना चाहिए जहां कंपेरेबल हो, वरना प्राइवेट बैंक्स 2% हिंदुस्तान में सेवा करते हैं और हम 98% को देते हैं. गवर्नमेंट की सारी स्कीम्स को प्रोवाइड करते हैं हम. अभी इनकी GSCL स्कीम 20 लाख का पैकेज दिया है इन्होंने. आप जोशी जी सहमत होंगे, इन्होंने बोला है लॉस करता है दे दो उसको, अगर NPA अकाउंट है उसको पैसा दे दो. ये पैसा सर जनता का है, हमको उसको सिक्योर करना है, हमको उस पर ग्रोथ देनी है, वापस करना है. आप इस तरह के लुटा कैसे सकते हो? जहां तक बोर्ड की बात है, आप स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स की बात कर रहे हैं, तो बोर्ड में प्राइवेट बोर्ड जिस तरीके से बनाए जाते हैं उस तरीके से बैंक सरकारी क्षेत्र के बोर्ड बनाए जाएं. यहाँ पर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस जबरदस्त होता है. और किस बैंक को घाटे में लाना है, किस बैंक को, आप दादा सहमत होंगे, अधिकतर सारे बैंक्स ऑपरेटिंग प्रॉफिट में हैं, लेकिन प्रोविजनिंग नॉर्म्स है, इनको बेचना है, अपनी बातें पूरी करनी है, अपनी जिद पूरी करनी है. लेकिन आज भी सवाल है, सबसे बड़ा सवाल है कि 2% के लिए 98% की कुर्बानी कैसे दे रहे हैं. ये जनता के लिए, अगर जो जनता के 98% के द्वारा चुनी हुई सरकार है, तो केवल 2% के लिए प्राइवेट बैंक्स काम करते हैं, उनके हाथ में कैसे दे सकते हैं? 98% क्या केवल सब्सिडी पे जिंदा रहेगी जनता? बाकी सब काम खत्म हो जाएंगे. तो ये हमारे ख्याल से 98% को इनको ध्यान देना चाहिए. इस चर्चा को हम लोग दोबारा किसी दिन आगे बढ़ाएंगे. अभी के लिए मैं वाइंड अप करता हूं, रैप अप करता हूं. आलोक जी बहुत बहुत शुक्रिया, दास साहब बहुत बहुत शुक्रिया, चौहान साहब बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद इंडियन PSU से बात करने के लिए. नमस्कार सर. धन्यवाद विवेक. धन्यवाद.